ਪ੍ਰਾਈਮ ਏਸ਼ੀਆ ਟੀਵੀ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ 'ਚੋਂ ਆਪ ਸਭ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੇ ਪਿਆਰ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹੈ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਘਰ ਘਰ ਦੀ ਪਸੰਦ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਅਜਿਹੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਹੋਰ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਥ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ। ਸੋ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਸਾਡਾ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ ਅਤੇ ਬੈੱਲ ਦਾ ਬਟਨ ਜ਼ਰੂਰ ਦਬਾਉਣਾ ਤਾਂ ਜੋ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਇਹਨਾਂ ਪਲੇਟਫਾਰਮਸ 'ਤੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਵੀ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ। ਪ੍ਰਾਈਮ ਏਸ਼ੀਆ ਟੀਵੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ। ਸਰਹੱਦੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਵਿਖੇ ਗੋਲਡਨ ਐਰੋ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦੀ ਚੇਅਰਪਰਸਨ ਸ਼੍ਰੀਮਤੀ ਚੰਦਾ ਕੁੰਦਰਾ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਪਹਿਲਕਦਮੀ ਤਹਿਤ ਗੋਲਡਨ ਐਰੋ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਰੋਬਨਹੁੱਡ ਆਊਟਰੀਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤਹਿਤ ਲੋੜਵੰਦ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਮਾਨ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਅਤੇ ਸਕੂਲੀ ਬੱਚਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡਣ ਦੀ ਗੁਣਵੱਤਾ ਨੂੰ ਉਭਾਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਦੀਵਾਲੀ ਮੌਕੇ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਸ਼੍ਰੀਮਤੀ ਚੰਦਾ ਕੁੰਦਰਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਵਿੱਚ ਆਰਮੀ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ ਅਤੇ ਕੇਂਦਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੰਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਮਾਜਿਕ ਅਤੇ ਆਰਥਿਕ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਪਛੜੇ ਵਰਗਾਂ ਨੂੰ ਸਵੈ ਇੱਛਾ ਨਾਲ ਮਦਦ ਕਰਕੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨ। ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਗਰੀਬ ਬੱਚੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸਵੈ ਇੱਛਾ ਯੋਗਦਾਨ ਤਹਿਤ ਕੱਪੜੇ, ਕਿਤਾਬਾਂ, ਸਟੇਸ਼ਨਰੀ, ਖਿਡੌਣੇ ਆਦਿ ਰੋਬਨਹੁੱਡ ਆਰਮੀ, ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਐਨ ਜੀ ਓ ਹੈ ਜੋ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਾਂਝੇ ਵਰਗ ਲਈ ਸੇਵਾਵਾਂ ਕਰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਰੋਬਨਹੁੱਡ ਆਊਟਰੀਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਫੌਜ ਵੱਲੋਂ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰਨ ਲਈ ਸਮਾਜਿਕ ਵਚਨਬੱਧਤਾ ਦੀ ਇੱਕ ਜਿਉਂਦੀ ਜਾਗਦੀ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਜੋ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਭਵਿੱਖ ਲਈ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਨਾਗਰਿਕ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਸਾਡੀ ਇਹ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਨੂੰ ਸਮਾਜਿਕ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਚੈਰਿਟੀ ਦੁਆਰਾ ਸਮਾਜ ਦੇ ਪਾਂਝੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਲਈ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਤਾਂ ਜੋ ਜ਼ਰੂਰਤਮੰਦ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਹਾਰਾ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਇਸ ਪਹਿਲਕਦਮੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ ਮਾਣ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਸ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਫੌਜ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਸਨ। ਕੁਝ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੇ ਵਲਵਲੇ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ। ਰੋਬਿਨਹੁੱਡ ਆਰਮੀ ਇਹ ਕਿ ਜੋ ਅਗਸਤ ਮੈਂ 2014 ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀ ਗਈ ਥੀ ਔਰ ਇਸੀ ਕੇ ਸਾਥ ਯੇ ਕਾਮ ਕੰਟੀਨਿਊ ਚਲਤਾ ਰਹਾ ਔਰ ਆਜ ਕੇ ਟਾਈਮ ਮੈਂ 48 ਸਿਟੀਜ਼ ਕੇ ਅੰਦਰ ਯੇ ਹਮ ਲੋਗ ਕਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਰੋਬਿਨਹੁੱਡ ਆਰਮੀ ਪੇ, ਜਿਸਕਾ ਮਕਸਦ ਯਹੀ ਹੈ ਕਿ ਉਨ ਜ਼ਰੂਰਤਮੰਦੋ ਕੋ ਉਨ ਪਰਸਨਸ ਕੋ ਖਾਣਾ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਯਾ ਉਨਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤੋਂ ਕੋ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ, ਜੋ ਚੀਜ਼ੇ ਉਨਕੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਪਾਤੀ ਹੈ, ਜੋ ਚੀਜ਼ੇ ਉਨਕੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਤੇ ਹੈ ਵੋ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕਹੀਂ ਨਾ ਕਹੀਂ हमारे भारत में बहुत जगह पे ऐसी है, गरीबी है, लोग भूख से तड़प रहे हैं, पहनने को कपड़े नहीं हैं और सर्दियों में बेचारे बिना कपड़ों के घूमते हैं, तो हम लोगों ने इस चीज़ को ख़त्म करना है। किस वजह से, किस लिए ख़त्म होगा? ये सिर्फ़ हम जो यूथ है, ये हमारी यंग जनरेशन है, जब एक पर्सन मिलके उन एक पर्सन का सोचेगा कि हेल्प करनी है तो एक एक करके उनके साथ दर्जन जुड़ेंगे और दर्जनों के साथ हम 100 पर्सन की हेल्प कर सकते हैं। तो इसीलिए हमारा हमने ये रोबिनहुड आर्मी को ज्वाइन किया और हम इसको कंटिन्यू कर रहे हैं और आज अबोहर की टीम यहाँ पर फिरोज़पुर में जो आर्मी स्कूल के जो प्रिंसिपल मैम हैं, जो मिसेस कुंद्रा जी हैं, उन्होंने हमें यहाँ पे स्पेशली इनवाइट किया, उन यहाँ पे हम लोग आए हैं तो उन हम लोग उनको थैंक कहते हैं कि भाई उन्होंने हमें इतना बड़ा इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी दी है यहाँ पे आके, और वो जो हमें कुछ भी कलेक्शन है जो प्रोवाइड करवा रहे हैं तो हम उनका एक बार तहे दिल से धन्यवाद करते हैं। और हमारा ये है कि रॉबिन, मैं आपको कुछ अपनी रोबिनहुड आर्मी के बारे में बताना चाहूँगी कि ये आज के टाइम में इस रोबिनहुड पूरी आर्मी के अंदर 48 सिटीज़ में अगर काम कर रही है तो इसके साथ हम कम से कम 20,000 पर्सन उसके साथ बीच में जुड़ के काम कर रहे हैं। और इनका मकसद खाना और पहनाने तक नहीं है, इनका दूसरा मकसद ये है कि उन बच्चों को अगर वो स्कूल नहीं जा सकते थोड़ी बहुत शिक्षा दे सकें, उनको संस्कार दे सकें, वो ताकि ये बोलें, हम उनको अवेयर कराते हैं इस चीज़ से कि भी हम लोग हर बार आपको देने नहीं आएंगे, हर बार देने नहीं आएंगे, आपको खुद बड़े होके कुछ कमाना है ताकि वो बड़े होकर हमारे पे डिपेंड ना रहें, कल को उसी से अवेयर भी कराएं हम लोग कि उनको कमाना आ जाए ताकि वो कमाएं भी बड़े होकर ये हम पे डिपेंड ना रहें, ताकि जो उनके पेरेंट्स भी करते हैं, ठीक है, हाँ स्पेशली नीड, हम नीड जो होती हैं हम उन लोगों ही पूरे करते हैं जो काम नहीं कर सकते, जो नीडीज होते हैं या हैंडीक्राफ्ट होते हैं, जो काफ़ी एज्ड हैं, उन लोगों की हेल्प करना एक अलग थिंग है, बट हम उन लोगों को
उनकी हेल्प के साथ साथ उन्हें समझाते भी हैं, उन्हें गाइड भी करते हैं कि आप लोग इन चीज़ों को छोड़कर अगर आप दिन में 100 रुपीज़ 100 रुपया भी कमाते हो ना, तो आप अच्छे से अपने जो बच्चों का है वो पेट पाल सकते हो। मैं APS फिरोजपुर की हूँ। जब मुझे ये स्कूल में पता चला, तब उसी दिन मैंने TV में इनका शो देखा था, ये OMG, ये मेरा इंडिया में आ रहा था, रॉबिन हुड आर्मी के बारे में। उसी टाइम में बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हुई थी इस चीज़ को ज्वाइन करने के लिए। ये फूड डोनेट करते हैं, वो लेकर आते हैं रेस्टोरेंट से, वहाँ से वो छोटे छोटे बच्चे जो पुअर हैं उनको खाना देते हैं, वो खाना जो वेस्ट हो रहा है वो देते हैं, और वो देख के मुझे बहुत अच्छा लगा। मेरा नाम शुभम है और मैं आज यहाँ पे अपने आप पर एक गर्व महसूस कर रहा हूँ कि मैं रॉबिन हुड आर्मी का पार्ट हूँ। जैसे ही हमारे स्कूल में ये प्रोग्राम लॉन्च हुआ था, तो मैं और मेरे दोस्तों ने सोचा था कि हम जितना ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी चीज़ें इकट्ठा करें जो कि जिन बच्चों को ज़रूरत है उनके काम आ सके, और जो हम लोग ऐसे फेंकते रहते हैं फालतू का। इसलिए ये दिन मैं अपनी ज़िंदगी में हमेशा याद रखूँगा। मेरा नाम कनिका है और मैं आर्मी पब्लिक स्कूल की छात्र हूँ, और मैं बहुत प्राउड फील कर रही हूँ कि मैं इस रॉबिन हुड आर्मी की एक मेंबर हूँ, और जो कि ये प्रोग्राम बहुत देशों में भी प्रचलित है, और ये पहली बार फिरोजपुर में आया है, तो मैं इसकी एक जो मेंबर होने का बहुत प्राउड फील कर रही हूँ। और मैंने सोचा है, जैसे ही ये हमें स्कूल में पता चला, तो मैंने तब से सोच लिया था कि मैं जितना दे सकती हूँ मैं उतना दूंगी, क्योंकि वो लोग हमसे कुछ कारणों के कारण हमसे कम कमा पाते हैं, या फिर कुछ कारणों के कारण वो बेसिक नेसेसिटीज़ नहीं ले पाते, तो हम लोगों को जो बेसिक नेसेसिटीज़ मिलती है हम वो उन्हें प्रोवाइड कर सकते हैं हल्का हल्का। हम ये नहीं कह रहे कि हम सारा प्रोवाइड कर दें, पर जितना हमारे बस में है हम उतना प्रोवाइड कर सकते हैं। मेरा नाम राखी है और मैं आर्मी पब्लिक स्कूल से हूँ। जब मुझे इस प्रोग्राम के बारे में पता चला, मन में पहले से था कि हाँ हेल्प करनी है, पर आज तक कभी मौका ही नहीं मिला, कोई गाइड करने वाला ही नहीं था कि कैसे हम हेल्प कर सकते हैं। तो इस प्रोग्राम के थ्रू मैं, जैसे मुझे इस प्रोग्राम के बारे में पता चला, मैं घर गई, मैंने अपनी सारी पुरानी बुक्स जो कि हमने बचा के रखी थी अब तक वो सारी निकाल ली, और जो भी क्लोज थे मैंने अपनी मम्मा से रिक्वेस्ट की कि वो मुझे दे दें ताकि मैं उन बच्चों की मदद कर पाऊँ, क्योंकि किसी कारणवश उन लोगों को ये चीज़ नहीं मिल पाई तो उन्हें ये दुख नहीं होना चाहिए। हम लोगों को मिला तो हमें इस बांट के रहना चाहिए, क्योंकि इस दुनिया में हम सबको भगवान ने एक जैसा बनाया है, हम सब भाई और बहन हैं, तो हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। जैसे मैं अपने भाई की मदद करती हूँ, वैसे वो भी तो मेरे भाई बहन जैसे हैं, तो मुझे भी उनकी मदद करनी चाहिए। मुझे इस प्रोग्राम का जो मोटो है वो बहुत ही अच्छा लगा, और मैं आज अपने आप को बहुत ही खुश महसूस कर रही हूँ। काफ़ी अच्छा लग रहा है कि फर्स्ट टाइम हम किसी और को कुछ दे रहे हैं, वो भी बिना किसी मतलब के। मेरा नाम वीना है, मैं APS रांची से हूँ, और APS रांची में 11th स्टैंडर्ड में पढ़ रही हूँ। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, पहली बार गर्व हो रहा है मुझे कि ऐसा हमारे स्कूल ने ऐसा इनिशिएटिव दिया है, एंड आर्मी ने भी ऐसा इनिशिएटिव दिया है, एंड हमें पहली बार मौका मिला है, कभी हमने ये एक्सपीरियंस नहीं किया है, एंड ये पहली बार हमें मौका मिला है कि हम किसी को मतलब बांट दे, चीज़ें बांट दे, ऐसा कभी हुआ नहीं है स्कूल के इनिशिएटिव की तरफ से। तो बहुत ज़्यादा गर्व महसूस हो रहा है अपने आप पे कि हमने कुछ किया है, कुछ लोगों के लिए कुछ किया है जो एक पार्ट है, दुनिया का एक पार्ट है, कोई उन पे केयर नहीं करता है, तो किसी तरह हम उनको हेल्प करें। तो जो हम चीज़ वेस्ट करते हैं वो क्यों वेस्ट करें, तो कुछ तो मदद होगी उनकी, जो हमें मदद में नहीं आती है वो क्या पता उनको मदद में आ जाए। तो आई फील ग्रेट अबाउट इट, मतलब अच्छा लग रहा है कि हो जाए ये सब। मेरा नाम अंशिका है और मैं APS फिरोजपुर से हूँ। जब इस प्रोग्राम का इनिशिएटिव लिया तो मॉर्निंग असेंबली में हमारे प्रिंसिपल ने हमें ये बताया था कि हम ऐसा कोई प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करने वाले हैं, रॉबिन हुड आउटरीच प्रोग्राम। रॉबिन हुड एक चैरिटी सोसाइटी है जो जो सोशली डिसएडवांटेज है उनको हेल्प करती है। तो वैसे हमारे प्रिंसिपल ने जब हमें बताया तो हम लोग बहुत एक्साइटेड थे कि वाओ हम लोग डोनेट करेंगे। एक्चुअली जब छोटे बच्चे थे तो वो तो और भी ज़्यादा एक्साइटेड थे, बिकॉज वो अपने टॉयज़ जो उनको बहुत पसंद है वो टॉयज़ भी लेके आए कि कोई ऐसे बच्चे होंगे जो हमारे जैसे ही होंगे बट उनके पास वो चीज़ें नहीं हैं। तो सारे बच्चों ने बहुत ही ज़्यादा इसको अच्छे से अडाप्ट किया, सब लोग बहुत सारे टॉयज़ लेके आए, बुक्स लेके आए, क्लोथ्स लेके आए, और छोटे बच्चे जो थे उनने स्पेशली इसमें बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट किया है। और हमारे प्रिंसिपल सर, वाइस प्रिंसिपल मैम ने भी
हमें बताया था यहाँ मीडिया इंटरेक्शन होगी, तो मीडिया इंटरेक्शन के लिए वी वर वेरी एक्साइटेड बिकॉज वी वर गोइंग टू कम ऑन टेलीविजन. वी हैड प्रिपेयर्ड फॉर इट एंड वी आर वेरी हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ रॉबिन हुड आउटरीच प्रोग्राम. सो बच्चों वालों किया गया ये उपराला रॉबिन हुड बनने वाले ये बच्चे अपने आप से जिथे माण महसूस करते हैं उत्थे दिवाली का त्यौहार इस तरह मना के एक विलखण ते दिलचस्प मिसाल पैदा कर गए. सो मैनू जसविंदर सिंह बिट्टा नूं दिओ इजाजत. धन्यवाद. सत श्री अकाल. प्राइम एशिया टीवी नूं तुसीं हुण इंडिया विच वी देख सकदे हो Amazon Fire Stick दे जरिए. इस तों इलावा असीं अवेलेबल हाँ Apple TV, Smart TV, Yap TV, Fast Way Box Channel No. 1 and other IPTV boxes ते. जां तुसीं अपने Apple जां Android फोन विच साडी ऐप वी डाउनलोड कर सकदे हो. इस दे नाल ही असीं Xbox, PS4 ते होर बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स ते अवेलेबल हाँ. ते सब तों जरूरी साडा YouTube चैनल सबसक्राइब करना ना भुलना. प्राइम एशिया टीवी तुहाडा अपना तुहाडे लई.